ब्रूनो डॉगी, बेला बनी और कोको पांडा ने एक सरप्राइज पार्टी प्लान करी थी। उन्होंने पार्टी में गेम खेले, डांस किया और एंजॉय किया। फिर किटी ने कैंडल में फूंक मार कर कैंडल बुझा दी। फिर जैसे ही वो केक काटने ही वाले थे, ब्रूनो ने चींक दिया आछू, और केक हवा में उड़ गया। हर कोई हांफने लगा, फिर जोर से हंसने लगे। परेशान होने के बजाय किटी ने कुछ कुकीज ले लीं और उन सबने केक के जगह कुकीज एंजॉय करी और उन सभी ने अब तक के सबसे अच्छे जन्मदिन का आनंद लिया। दोस्तों के साथ मस्ती से भरा बर्थडे एंजॉय किया।